थोड़ा सा डरा हुआ हूँ आज मैं, थोड़ा सहम भी गया। अच्छा लगता है ये सोच के कि अब तू फाइनली नहीं है, लेकिन दिल टूट जाता है ये सोच के कि अब तू फाइनली नहीं है। थोड़ी याद आती है मुस्कुराहट तेरी, जिस तरह से तू हंस के मुस्कुरा के अपने होठों से मुझे पुकार लेती थी। अजीब लगने लगी है ये दुनिया, ये लोग जिनसे मिलने लगा हूँ मैं, इसलिए नहीं कि मैं इनसे मिलने लगा हूँ, बल्कि इसलिए कि इनमें आज भी मैं सिर्फ तुझे ढूंढता हूँ। ना जाने कितने साल बीत गए, लेकिन जो दर्द तूने मुझे दिए, उन दर्दों में भी मैंने खुशियाँ ढूंढ ली, क्योंकि शायद वही एक चीज़ थी जो तूने मुझे दी। ना चाहके भी तेरी बातें, तेरा साया मेरा पीछा नहीं छोड़ता। ना चाहके भी तू मेरे साथ है आज भी। आज भी जब कभी तेरी तस्वीर मेरी आंखों के सामने आती है, तो थोड़ा सा मुस्कुरा देता हूँ, लेकिन उसके बाद जो आंसू निकलते हैं ना, वो सब कुछ बयान कर देते हैं। मेरी हालत और मेरे हालात का समझ नहीं आता कि तुझसे दूर भाग रहा हूँ या तेरे पास आना चाहता हूँ। बहुत मुश्किल से खुद को इतना मजबूत बनाया है कि चाहकर भी तुझे कोई मैसेज या कॉल नहीं करता, वरना कोई एक पल ऐसा बता दे जिसमें मुझे तेरी याद ना आती हो, या मेरा मन नहीं करता हो तेरी आवाज़ सुनने का, वो आवाज़ जो मेरे टूटे हुए जिस्म को जोड़ देती थी। हंसी आती है मुझे ये सोच के कि तूने तो मुझे कभी अपनी यादों में भी नहीं रखा, वरना कोई एक पल तो ऐसा होता जो तू मुझे आवाज़ देके मुझसे मेरा हाल पूछता। आंसू भी जैसे सूख से चुके, हंसी भी जैसे रुक सी चुकी है। ना सोने का मन करता है और ना ही सो के जागने का। तुम कहीं दूर भाग जाऊं, बहुत दूर, शायद इस दुनिया से, लेकिन फिर अपने माँ बाप का ख्याल कर लेता हूँ और रुक जाता हूँ। लेकिन सच में जैसे अब सांसें भी गिन गिन के ले रहा हूँ, तेरा हंसना खेलना रूठना और खूब चूम के मनाना अच्छा लगता था, लगता था अच्छा। तेरा मुझसे जुदा होने के गम से रो पड़ना और मेरी ही बाहों में सो जाना, उठना और फिर से मेरे माथे को चूम लेना। शायद जिंदगी में पहली बार किसी को इतनी अहमियत दी थी कि जान बोला हो, क्योंकि जानी तो थी तू मेरी। सुबह का सूरज उगने से लेकर रात ढलने तक सिर्फ तेरी ही आवाजें गूंजती थी मेरे कानों में। होता है ना कभी कभी, आपके लिए अपनी खुशियों से ज्यादा दूसरों की खुशियां इंपॉर्टेंट लगने लगती हैं। बस मेरे लिए भी वही थी मेरी सारी खुशी। मैं उसकी इजाजत से हर काम करता था बस उसकी खुशी के लिए, और वो भी नादान मुझे हर चीज़ की इजाज़त दे देती थी बस मेरी खुशी के। देखो तेरी ही तो बातें करता था मैं माँ से, उन्हें भी शक हुआ कि कहीं उनसे ज़्यादा प्यार तो नहीं देने लगा मैं तुझे। जब मेरी ओर चल के आती थी, मेरी सांसें ठहर सी जाती थी, कुछ थम सी जाती थी। आज भी करता हूँ थोड़ा दूर जाऊँ, ना खोल के देखूँ तेरे पुराने मैसेजेस, लेकिन जब याद सताती है तो देख लेता हूँ। उसके बाद का मंजर बयान करना थोड़ा मुश्किल है। कभी कभी सोचता हूँ कि तुझे एक कॉल करूँ तेरे हालचाल पूछने के लिए, लेकिन रुक जाता हूँ, डरता हूँ कहीं फिर से प्यार हो गया तो उस आवाज़ से। तुझे ही पूछता हूँ उस रब से कि तू जहाँ भी हो, जिसके साथ भी हो, बस खुश हो, क्योंकि तेरी खुशियाँ पहले भी सब कुछ थी, आज भी सब कुछ है और हमेशा सब कुछ रहेंगी। चाहे मैं किसी के भी साथ रहूँ, बस इतना ही।